हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये मेरा घर है और मैंने अभी वॉशिंग मशीन लिया है। मेरा वॉशिंग मशीन आप देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरा वॉशिंग मशीन देखिए कैसा अच्छे से लोग कपड़े धोता है। आप लोगों को कैसा लगा मेरा वॉशिंग मशीन? कमेंट करिए, शेयर करिए। मेरा वॉशिंग मशीन को देखिए, कपड़े भी सुखा देता है और कपड़े भी धोता है और सब काम करता है मेरा वॉशिंग मशीन।